हाँ जी। अब चेक कर और रहे ये इस तरफ और इस तरफ दोनों साइड में कहीं भी जा सकता है वो। अच्छा वो हाँ जी। अब बीच में चेक करना है स्टॉप। स्टॉप किया, टाइम पहुँच हुआ। हाँ। हमने खोल के देखा, देखा, हमें लगता है और ज़्यादा गर्म करना या नहीं करना। हाँ। नहीं करना तो कैंसिल, कैंसिल, करना तो रीस्टार्ट करेंगे। अच्छा रीस्टार्ट में वहीं से चालू होगा जहाँ पे हमने पॉज किया था। जब टाइम पूरा होगा तो खुद ही बज के बंद होगा। ठीक, तो फर्स्ट स्टॉप, सेकंड कैंसिल और थर्ड में डिस्प्ले को ऑन ऑफ करने के लिए। हाँ। तो ये तो हो गया हमारा सिंपल खाना गर्म करने हाँ, के लिए। मैं अगर ये माइक्रोवेव हमारा प्लेट टर्न टेबल प्लेट घूम रही है, इसको नहीं घुमाना, तो आप यहाँ से टर्न टेबल प्लेट को ऑन ऑफ भी कर सकते हैं। तो ये वैसे ही रह जाएगा और गर्म भी होगा? सिर्फ एक ही साइड से गर्म होगा, अच्छा, प्रॉपर नहीं होगा। ओके। प्रॉपर करना है तो टर्न टेबल प्लेट को ऑन करना पड़ेगा तभी। तो ये बंद करके रख ये के कुछ ज़्यादातर करते होता है नॉनवेज के लिए कि पूरा पक गया, कहीं पे कच्चा रह गया, तो उस समय आप उसको ऑफ करके सिर्फ उतना ही हिस्सा आप पका सकते हैं जो आपको लगता ठीक है। है, ठीक है। ग्रो का तो कोई यूज नहीं है, ये तो घड़ी था। हाँ हाँ, अब आते हैं चाइल्ड लॉक। घर में छोटे बच्चे हैं, आप नहीं चाहते कोई छेड़े, 3 सेकंड इसको होल्ड करके रखो। लॉक हो गया, पैनल लॉक हो गया, डोर लॉक नहीं होगा। हाँ हाँ, मतलब ओवन कोई काम नहीं नहीं करेगा। करेगा। लॉक खोलेंगे, दोबारा 3 सेकंड प्रेस करो। बटन को प्रेस करके रखना है। तो यहाँ तक क्लियर हो गया आपको? हाँ, इसमें कोई डाउट नहीं। अब आता है माइक्रोवेव कुकिंग के लिए। जैसे हाँ। दाल चावल चाय कॉफ़ी बनाना है तो आपको दबाना माइक्रोवेव। 900 वाट मैक्सिमम, मिनिमम वाट है 100। ये अप और डाउन जो है यहाँ से वाट सेट कर दें। वाट यानी हीट। माइक्रोवेव करके ये 900 पे आ जाएगा, फिर यहाँ से डाउन अप करना, और डाउन करके सिलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट, 0 आ गया। हाँ। कुकिंग टाइम सेट करेंगे, दबा के रखेंगे तो मिनट में आएगा, फिर स्टार्ट कर देंगे। अच्छा, तो ये कोई भी खाना बनाना, दाल चावल चाय कॉफ़ी, तो आप इसमें आके बना सकते हैं। अब अगर आपको पिज्ज़ा पनीर टिक्का चिकन टिक्का बनाना तो कॉम्बी वाले में, तो कॉम्बी 1 सिलेक्ट, वाट अप और डाउन, फिर सिलेक्ट, 0 के बाद टाइमिंग, फिर स्टार्ट। ये समझा नहीं, ये पहले टाइमिंग पिज्ज़ा पनीर टिक्का चिकन टिक्का बनाने पहले कॉम्बी में आएंगे, कॉम्बी आया, सिलेक्ट, किया। हाँ। वाट को कम ज़्यादा करना तो ठीक है, हाँ नहीं तो ये अपने आप ही 0 आता है। पहले ही 0 करना तो दबा के 0 करेंगे। हाँ, अब कुकिंग टाइम कितने टाइम के लिए आपको बनाना तंदूरी का, हाँ। फिर स्टार्ट। अब जब तंदूरी बना लिया, अब उसको एक्स्ट्रा ज़्यादा क्रिस्पी करना है तो ग्रिल, तो ग्रिल में सीधा टाइम देना है, स्टार्ट करना है। ग्रिल पकाता नहीं है, एक्स्ट्रा क्रिस्पी करेगा। कन्वेंशन बेकिंग के लिए बिस्किट या केक वगैरह बनाने के लिए, पर बनाने से पहले आपको ओवन को प्री हीट करना पड़ता है। प्री हीट करने के लिए कन्वेंशन दबाएंगे, 180 जो भी आपको सेट करना है और स्टार्ट कर दो सीधा, कोई टाइम नहीं सेट करना, स्टार्ट करना। 180 पहले ही आ जाएगा, दबाते ही 180 आएगा। ये कर लिया प्री हीट कितने टाइम के लिए? टाइम सेट है, आपने जैसे स्टार्ट किया टाइम सेट है, जैसे प्री हीट होगा बजर बजेगा। हाँ, बजने बाद कैंसिल करना है। प्री हीट करने के बाद ये खुद ही बजर बजेगा। अच्छा, तो आपको कैंसिल करना है, ठीक रखना है। हाँ, फिर से इसको ऑन किया, जो भी डिग्री लगानी है सिलेक्ट, चलिए, कुकिंग टाइम कितने टाइम के लिए आपको केक बनाना है और स्टार्ट करना है। अच्छा। अगर केक को जल्दी कुक करना है तो आप कॉम्बी 2 में करेंगे। ये कॉम्बी 1 था, यहाँ से चेंज करेंगे, कॉम्बी 2 आ गया इसी से, हाँ जी। ये कॉम्बी 1 पिज्ज़ा पनीर टिक्का, कॉम्बी 2 बेकिंग को जल्दी कुक करने के लिए। फिर सिलेक्ट, माइक्रोवेव के वाट कितने चाहिए, फिर सिलेक्ट, कन्वेंशन की डिग्री जो भी चाहिए वैसे 180 होता है। हाँ, फिर सिलेक्ट, कुकिंग टाइम, स्टार्ट। हाँ, पर इसमें थोड़ा जल्दी कुक हो जाता है, पर अच्छा बनेगा तो कन्वेंशन, कन्वेक्शन, क्योंकि उसमें आपका धीमे बनता है और टाइम जरूर ज़्यादा लगता है। अब यहाँ तक आपको कोई डाउट इन 4 बटन में नहीं। अब आता है पावर डिफर कि फ्रीजर में आपने कोई कच्चा ये सामान पता रखा है, ये जैसे फ्रीजर में जम जाता है, हाँ, ये उसको lower रख के temperature में फिर आने ग्राम में आने के लिए, हाँ हाँ वही करना है इसमें। पहले रेसिपी नंबर 1 2 3 4 हाँ, 1 पे